फ्रेंड देखिए, बाल धो के आई हूँ मैं। बाल को सुखाना है तो टावल से मैंने करती हूँ, उससे बाल टूटता है। तो आप कोई भी कॉटन से आप बाल सुखा सकती हैं। इस तरीके से देखिए, जिस तरीके मैं सुखा रही हूँ। और गीले बाल में काम बिल्कुल नहीं करना है, उससे बाल टूटता है। हल्के हल्के हाथ से बाल को झाड़ना है, इस तरीके से। इस तरीके से देखिए, हल्के हल्के हाथ से करना है आपको। ज्यादा जोर जोर से भी नहीं करना है, क्योंकि बाल टूट टूट के खराब हो जाता है बाल, और बाल का ग्रोथ भी रुक जाता है। इस तरीके से बाल को इस तरीके से झाड़ने से, कस कस से बाल का ग्रोथ भी रुक जाता है। तो आप हल्के हल्के हाथ से करिए, इस तरीके से देखिए। जब भी आपको बाल को सुखाना है तो ये कॉटन का आपको कोई भी कपड़ा ले लेना है, या चुन्नी ले लेना है, इस तरीके से देखिए। ये देखिए, इस तरीके से पूरे बाल में, जैसे यूं करके पूरे स्केल पे पूरा इस तरीके से सुखा लेना बाल को। इस तरीके से बाल को सुखाना है। और खास करके आप धूप में बाल को सुखाना है, तो उससे तो और फायदा होता है। धूप में बाल सूखने से बाल मजबूत होता है इससे।